जी दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। जी दोस्तों, हमारे पास एक MP3 आया है। इन MP3 की अभी शोर बहुत ज़्यादा है। बूढ़े छोटे बड़े सब ये चीज़ सुनते हैं। ये डिजिटल MP3 है। ये कार्ड पे चलता है, USB पे चलता है। इसकी ऑडियो बिल्कुल क्लियर है। चार्जर पे ये चलता है, चार्ज होता है। इसमें अंदर एक सेल लगा हुआ है। तो इसमें मसला अभी जो है ना ज़्यादा आ रहा है। ये 2 मॉडल 3-4 मॉडल हैं इसके। इन सब में एक ही इशू आता है कि ये इसकी जो ऑन करने से इसकी जो है ना स्पीकर के आगे एक छोटा सा लाइट लगा होता है। किसी में ज़्यादा किसी में छोटा सा होता है। ऑन करने से वो ग्लो करता है, लेकिन मसला है इसमें कोई आवाज़ नहीं आता। आवाज़ इसका चला जाता है। इसमें ऑन होने से इसकी एक बज़र बजती है, वो भी नहीं बजता। तो इसका हमने सॉल्यूशन किया है आप दोस्तों के लिए। ये कैसे रिपेयर करें, इसका क्या हो सकता है, इससे वीडियो में आपको ये सब चीज़ मिलेंगे। चलो इसको खोलते हैं। तो मैंने इसको खोल के इसमें जो है ना ये बैटरी नया डाल दिया। इसमें ये बैटरी जो लगा हुआ है ये नया बैटरी है। इसमें इशू ये आता है कि इसमें जो आवाज़ नहीं आता, इसका बिल्कुल साउंड नहीं बनता इस बैटरी की वजह से। जो हमने निकाल के ये वाला लगा दिया नया लगाने से इसका साउंड बिल्कुल आ जाता है। इसका जो है ना कुछ चार्जर कम होने की वजह से इसका साउंड नहीं बनता। ये ऑन तो हो जाता है लेकिन इसका साउंड नहीं बनता। तो इसमें आपको क्या करना है, ये इसका बैटरी नया डाल देना है। ये देखें, इसका ये कार्ड है, इसके अंदर लगा हुआ है। तो इसका ये जो है कार्ड की जगह ये USB है। ये चार्जर करने का पोर्ट है, पिन है। तो इसका ये ऑन ऑफ का बटन है। ये जो उसके ऊपर नाब लगा होता है। तो इसमें जो है ना ये छोटा वाला IC लगा होता है, साउंड IC। सही है। ये भी कभी कभी ख़राब हो जाता है, तकरीबन नहीं होते हैं। इसके ये बटन लगे हुए हैं। ये इसका मेन IC है, ये भी कभी कभी ख़राब हो जाता है। इनको चेक करने के लिए मैं दूसरा वीडियो बनाऊंगा। हमको कैसे पता चले कि इसकी साउंड IC ख़राब हो गया, सिस्टम IC ख़राब हो गया। तो तकरीबन 80-99% इसका जो है ना चार्ज कम होने की वजह से इसका साउंड नहीं बनता। तो हमने इसको सेल बैटरी नया डाला। तो इसका ये आप चेक करें। अभी इसको हम चला के चेक करते हैं। तो इसका अभी जो है ना बिल्कुल बज़र भी पहले बज गया इसका। अभी इसका साउंड चेक करते हैं। तो अभी आप चेक करें, इसमें बिल्कुल साउंड चल रहा है, इसका आवाज़ कम हो रहा है। अभी चेक करें, इसकी आवाज़ हमने कम कर दिया और इसकी आवाज़ अब बढ़ा रहे हैं। ये सेट हमारा बिल्कुल ओके हो गया। तो यार दोस्तों, मैं आप दोस्तों के लिए चैनल में रिपेयरिंग की अच्छी वीडियो डालता हूं, लेकिन आप दोस्त जो देखते तो हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, लाइक नहीं करते। यार मेहरबानी करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया करें। तो आपकी मेहरबानी होगी। अल्लाह आपको खुश रखेगा। मैं मेहनत आपके लिए करता हूं। दुआओं में याद रखें।